सुबह की हल्की रोशनी तेज घुमावदार नदी पर फैल रही थी। माँ बतख चिंतित होकर बहते पानी में अपने बच्चे ढूंढ रही थी। उसने देखा कि छोटे छोटे बच्चे नदी की धारा में बहते जा रहे हैं। खरगोश किनारे पर कूदते हुए नदी को ध्यान से देखता है। वह अपने पंजे से आगे तैरते हुए बतख के बच्चों की ओर इशारा करता है। माँ बतख जोर से पैडल मारती है ताकि बच्चों को देख सके। गिलहरी नदी के किनारे के पेड़ पर चढ़ जाती है। ऊपर से वह देखती है कि नदी के बहाव में सुरक्षित रास्ता कौन सा है। वह इशारा करती है और माँ बतख को शांत पानी वाले जगह की ओर मार्गदर्शन करती है। हाथी किनारे पर आता है और नदी की धारा का अंदाजा लगाता है। वह हर बतख के बच्चे को सावधानी से घुमावदार पानी से उठाता है। फिर सब एक साथ किनारे पर मिल जाते हैं और सुबह की गर्म रोशनी में एक साथ हंसते हैं। बच्चों, दूसरों की मदद करने से हर कोई सुरक्षित और खुश रहता है।